I dream I know deep up my feelings for you. Watch them grow, perceive deep. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल कराची ज़ूमर्स। सो फ्रेंड, आज एक शॉर्ट से वीडियो आपके साथ शेयर करते हैं जिसमें हम गए थे रहमत-ए-शीरीन, जो कि एक ज़बरदस्त किस्म की बेकरी है और मेन आगा खान वाला जो रोड है वहाँ पे इस PSO के पेट्रोल पंप के अंदर एज अ टक शॉप ये रहमत-ए-शीरीन ओपन हुई है रिसेंटली। तो हमने सोचा कि क्यों ना इस बेकरी का विज़िट किया जाए और अपने सफ़र के लिए छोटी मोटी चीज़ें बाय की जाएं। तो चलते हैं रहमत-ए-शीरीन की तरफ। मीनवाइल फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और